से बोले ना ओए भाई बढ़िया ओए क्या बोल रहा है भाई ओए ओए चाय भी होगी अपने आप ही लेके आ नीचे वो अपने आप ही दे गया किधर बोला चाय पी हलवाई ने बोला चाय उस्ताद ਉੱਥੇ ਲਾਇਆ ਕਲੈਟ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੀ ਜੀ ਇਧਰੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬੈਠੀ ਦੀ ਹੈ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਆਣੀ ਹੈ ਲੈਟ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ये गंदी करवा रहा है भाई करवा रहा है सच्ची बस यही बोला उसको पता ही नहीं चलता क्या बोल ज्यादा नीचे नहीं है भाई लड़की वाला पूछ रात को पानो वाई में फोटो नहीं चलता रात को डंडे सेट लगाओ पापा आने से पहले तीसरा सेट मार देता इनने तभी हाथों में दरारें भरी हैं इसकी अभी फिर मारे यार ढीला पड़ेगा पाई है ओ है भाई नंटी की बात समझ में आ गई मेरे को क्या बोला है ये नंटी ने बोला कि अभी किधर गया वो तो हमने तुझे बताया कि वो साइकिल चला इधर रहा बैठे हैं वो भैया की भाषा नहीं सुन रहे पता नहीं क्या बोल रहे है भैया की भाषा नहीं समझ पाएगा तुम देखो बिहारी तो बोलते अपनी बिहारी भाषा बिहारी भाषा कौन सी अबे जो बिहारी बिहार में जो जाके बोलता है बिहारी है क्या बिहार में जो जाके बोलता है वो नहीं बोल रहा अब यहाँ पे सामने कौन से बिहार में बोल दे हम दोनों में तो कुछ बोल रहा है तो बोलते जो पंजाब में बिहारी भाषा बोलता है जाके कौन सी पंजाब में पंजाबी बोली जाती है बिहारी बोलती है बोलता है ये बिहारी हम तो बिहारी बोल रहे हैं बिहारी नहीं है शक्ल से पता चल रहा है बिहारी है ब्लॉग डलेगा भाई में ब्लॉग डलेगा भैया बीच से ये अपना स्वीट बॉय है भाई एक नंबर का बंदा भाई बच्ची दे देता है साइकिल वाला कहाँ रह गया साइकिल वाला नहीं यार वो आ रहा है डाला रिक्शा में पुरसा डाले बुल से अरे ये से पैर में मार दो ये भाई कनाडा से आ रहा है कनाडा अमेरिका से कनाडा यूएसए से आता हूँ बंदा ये साइकिल से या सारी गाड़ी की देर लगते ये क्या ये जो कौन मिला तेरे को वहाँ पे अभी आके बैठा है भाई आज तुम्हारा डोर बजा पानी वानी चाहिए भाई बोल कुछ नहीं बंद कर यार तुम बोले रोटी राटी खानी है ओए अभी अब बोलते अब तो बोलते भाई बोला मैं कुछ तो बोली ने अमित बेटा दरवाजा खोलियो कुछ तो बोल दे राती बोल के टाइम माना माता माता मुझ बड़ी तकड़ा है हाँ अभी के 10 रुपए की ना है ही नहीं मेरे पास पैसे ही नहीं है मेरे पास लाची ले क्या होगा पैसा नहीं है मेरे पास तेरे पे बैठे में इधर तले से सुते हैं कहते मेरे देख रही मामी लगा रहा मामी वाली साइड मामा क्यों है कोई रहने दे उड़ी साइड जाके भी असर आना मेरा वो देख दो रमा फोन दस अपना रमा
प्रसाद के लिए आगे चलो बाहर ਸਾਨੂੰ ਕੜਾ ਹਾਂ ਵੀ ਘੁੰਮ ਕੇ